Assalamu alaikum friends, how are you all? Hope that you will be in the best of your health. This is Dr.MANZOOR SHEIKH. Welcome back to Learn and Grow. जैसे कि आपको पता है हम फाउंडेशंस ऑफ साइकोलॉजी का यूनिट 3 आजकल पढ़ रहे हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इमोशंस एंड देयर कैरेक्टरिस्टिक्स। जैसे कि मैंने आपको बताया आज जो टॉपिक हम करने वाले हैं वो है इमोशंस एंड देयर कैरेक्टरिस्टिक्स। तो आज के टॉपिक में हम सबसे पहले इमोशंस का जो कंसेप्ट है उसको अच्छे से अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे और उसके बाद हम इमोशंस के जो डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। एंड एज यूजुअल बाय द एंड ऑफ द टॉपिक I will ask you top 4 questions, and these questions are simply designed to test your understanding about the current topic. I am triple sure that if you will stick to the video till the end, you will be able to understand and appreciate the topic in a crystal clear fashion. तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने पहला पॉइंट लिया है वो ये है The term emotion is derived from the Latin word emovere, which means to stir up, to move or to agitate तो इमोशन के हवाले से जो मैंने पहला पॉइंट लिया है वो ये है द टर्म इमोशन हैज बीन डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड इमूवियर विच मीन्स टू सिटर अप, टू मूव और टू एजिटेट। यानी इसका मतलब ये है टर्म इमोशन जो है ये एक लैटिन वर्ड इमूवियर से निकली है और इसका माना है टू सिटर अप, टू मूव और टू एजिटेट। तो दूसरे वर्ड्स में हम कह सकते हैं कि इमोशंस जो हैं ये हमारे इनर फोर्सेस हैं विच इन्फ्लुएंस आवर फीलिंग्स एंड एक्शंस। या इन ए नटशेल हम ये कह सकते हैं कि इमोशंस आर ग्रेट शेकर्स, इमोशंस आर ग्रेट मूवर्स। नाउ लेट अस टेक द सेकंड पॉइंट। यानी हमारा जो दूसरा पॉइंट है वो है इमोशंस or like our personal guides in life. They make our thoughts and memories colorful. यानी हमारा जो सेकंड पॉइंट है वो ये है कि इमोशंस आर लाइक आवर पर्सनल गाइड्स इन लाइफ, दे मेक आवर थॉट्स एंड मेमोरीज कलरफुल। यानी इसका मतलब ये है कि डे टू डे लाइफ में जो डिफरेंट इमोशंस हम एक्सपीरियंस करते हैं वो हमारे लिए पर्सनल गाइड्स के मानंद है। एज वी नो इमोशंस आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ आवर लाइव्स, इमोशंस मेक आवर थॉट्स एंड मेमोरीज कलरफुल। नाउ लेट अस टेक द थर्ड पॉइंट। हमारा जो थर्ड पॉइंट है वो है देयर आर टू टाइप्स ऑफ इमोशंस, पॉजिटिव इमोशंस एंड नेगेटिव इमोशंस। यानी हमारा जो थर्ड पॉइंट है वो ये है कि देयर आर ए वाइड रेंज ऑफ इमोशंस एंड साइकोलॉजिस्ट्स हैव डिवाइडेड दीज इमोशंस इनटू टू टाइप्स, पॉजिटिव इमोशंस एंड नेगेटिव इमोशंस। तो अगर हम पॉजिटिव इमोशंस की बात करें तो देयर आर ए नंबर ऑफ पॉजिटिव इमोशंस। सम ऑफ द पॉजिटिव इमोशंस आर हैप्पीनेस, joy, love, curiosity, contentment, excitement, gratitude, interest, hope, pride and peace. इसी तरह अगर हम नेगेटिव इमोशंस की बात करें, देयर आर एन अरे ऑफ नेगेटिव इमोशंस जैसे कि एंगर, सैडनेस, फियर, बोर्डम,
stress, anxiety, jealousy, hatred, envy, loneliness and guilt. Now let us take the fourth point. हमारा जो fourth point है वो है emotions. Emotions are triggered by a person, a situation or an event. यानी हमारा जो फोर्थ पॉइंट है वो ये है कि इमोशंस और ट्रिगर्ड बाय ए पर्सन, ए सिचुएशन और एन इवेंट। हमारे इमोशंस को यूजुअली तीन चीजें ट्रिगर करती हैं, यानी हम तभी इमोशंस एक्सपीरियंस करते हैं, हम तभी इमोशनल हो जाते हैं जब कोई शख्स हमारे इमोशंस को ट्रिगर करे, या जब कोई सिचुएशन हमारे इमोशंस को इवोक करे, या जब कोई इवेंट हमारे इमोशंस को ट्रिगर करें, तो तभी हम इमोशनल हो जाते हैं, तभी हम अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करते हैं। तो चलिए अब हम इमोशन की एक डेफिनेशन लेते हैं और उस डेफिनेशन के थ्रू हम इमोशन का जो कंसेप्ट है उसको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे जो मैंने इमोशंस की डेफिनेशन ली है वो है emotions or conscious mental reactions like anger and fear, subjectively experienced as a strong feelings, usually directed to specific object, typically accompanied by physiological and behavioral changes in the body. अगर हम इमोशंस की बात करें तो देयर आर ए नंबर ऑफ डेफिनेशंस रिगार्डिंग द कंसेप्ट ऑफ इमोशंस, बट आई हैव टेकन हियर वन ऑफ द बेस्ट एंड वाइडली एक्सेप्टेड डेफिनेशंस ऑफ emotions, and this definition has been given by APA यानी American Psychological Association, and this definition reads: emotions are conscious mental reactions such as anger and fear, subjectively experienced as strong feelings, usually directed to specific object, typically accompanied by physiological and behavioral changes in the body. तो as far as this definition goes, तो इसका जो पहला पार्ट है वो ये है कि इमोशंस और कॉन्शियस मेंटल रिएक्शंस, यानी इसका मतलब ये है कि इमोशंस कॉन्शियस मेंटल रिएक्शंस का नाम है। दूसरे वर्ड्स में हम कह सकते हैं कि हम अपने जज्बात का इजहार हमेशा कॉन्शियसली करते हैं, हम अपने इमोशंस को हमेशा कॉन्शियसली एक्सप्रेस करते हैं। तो इस डेफिनेशन का जो दूसरा पार्ट है वो है सब्जेक्टिवली एक्सपीरियंस्ड एज स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स, यानी इसका मतलब ये है कि इमोशंस आर सब्जेक्टिव इन नेचर, यानी हर कोई इंडिविजुअल जो इस दुनिया में है वो डिफरेंट इमोशंस को अपने यूनिक वे में एक्सपीरियंस करता है, अपने यूनिक वे में एक्सप्रेस करता है, बिकॉज ऑफ हिज यूनिक एक्सपीरियंसेस एंड यूनिक पर्सपेक्टिव्स। तो इस डेफिनेशन का जो तीसरा पार्ट है वो ये है कि इमोशंस आर यूजुअली डायरेक्टेड टू ए स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट। इसका मतलब ये है कि हम अपने जज्बात का इजहार हमेशा किसी पर्सन के टुवर्ड्स करते हैं, या किसी सिचुएशन के टुवर्ड्स करते हैं, या फिर किसी इवेंट के टुवर्ड्स करते हैं। तो इसके
उसके बाद इस डेफिनेशन का जो फोर्थ एंड लास्ट पार्ट है वो ये है कि इमोशंस आर ऑलवेज accompanied by physiological and behavioral changes in the body। यानी इसका मतलब ये है जब भी हम कोई इमोशन एक्सपीरियंस करते हैं, चाहे वो एंगर हो, फियर हो या फिर कोई दूसरी इमोशन हो, तो इन इमोशंस को एक्सपीरियंस करते समय हमारे बॉडी में दो तरह की चेंजेस आती हैं, फिजियोलॉजिकल चेंजेस एंड बिहेवियरल चेंजेस। तो अगर हम फिजियोलॉजिकल चेंजेस की बात करें तो इमोशंस को एक्सपीरियंस करने के दौरान जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस हम एक्सपीरियंस करते हैं वो है इंक्रीज इन हार्ट रेट, एलिवेटेड ब्लड प्रेशर, रैपिड ब्रीथिंग, इंक्रीज्ड मसल टेंशन एंड रिलीज ऑफ डिफरेंट हार्मोन्स। और इसी तरह डिफरेंट इमोशंस को एक्सपीरियंस करते समय हम में कुछ बिहेवियरल चेंजेस आती हैं। फॉर एग्जाम्पल कभी हम एग्रेसिव हो जाते हैं, कभी हम हॉरिश लैंग्वेज का यूज करते हैं, कभी हम इलॉजिकली बोलते हैं। इसी तरह टेंस फेशियल एक्सप्रेशन एक बिहेवियरल चेंज है, क्लेंच्ड फिस्ट एक बिहेवियरल चेंज है। इस तरह हमारी जजमेंट, हमारी डिसीजन मेकिंग इंपेयर होती है। तो इस तरह हमने इस डेफिनेशन के थ्रू इमोशंस का जो कंसेप्ट है उसको हमने अच्छे से समझ लिया। चलिए अब हम इमोशंस के जो डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमोशंस की बात करें तो यहाँ पे मैंने 7 कैरेक्टरिस्टिक्स लिए हैं। तो हमारा जो पहला कैरेक्टरिस्टिक है वो है इमोशंस और यूनिवर्सल। यानी हमारा जो पहला कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि इमोशंस और यूनिवर्सल। इसका मतलब ये है कि ऑल ह्यूमन बीइंग्स ऑन द फेस ऑफ अर्थ एक्सपीरियंस इमोशंस वेदर पॉजिटिव और नेगेटिव रिगार्डलेस ऑफ देयर कॉस्ट, क्रीड, कलर और प्लेस ऑफ बर्थ। तो हमारा जो दूसरा कैरेक्टरिस्टिक है वो है इमोशंस और पर्सनल। हमारा जो दूसरा कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि इमोशंस और पर्सनल, या हम ये कह सकते हैं कि इमोशंस और सब्जेक्टिव इन नेचर, दे वेरी फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन। या हम ये कह सकते हैं कि एवरी सिंगल पर्सन एक्सपीरियंस डिफरेंट इमोशंस इन हिज ओन यूनिक वे। तो इसके बाद जो हमारा तीसरा कैरेक्टरिस्टिक है वो है same emotions can be aroused by a number of different stimuli। यानी हमारा जो तीसरा कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि सेम इमोशंस कैन बी अराउज्ड बाय ए नंबर ऑफ डिफरेंट स्टिमुलाई। यानी इसका मतलब ये है ए नंबर ऑफ डिफरेंट स्टिमुलाई जो हैं वो सेम इमोशंस को ट्रिगर कर सकते हैं, अराउज कर सकते हैं। तो चलिए इसको भी हम क्विकली एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जांपल हैप्पीनेस जो है ये एक पॉजिटिव इमोशन है एंड इट कैन बी ट्रिगर्ड बाय अ वैरायटी ऑफ डिफरेंट स्टिमुलाई। फॉर एग्जांपल व्हेन वी स्पेंड सम टाइम विथ आवर लव्ड वंस वी एक्सपीरियंस हैप्पीनेस। वी आल्सो फील हैप्पी व्हेन वी अचीव ए स्पेसिफिक गोल। इसी तरह हम तब भी खुशी महसूस करते हैं, तब भी प्लीज्ड फील करते हैं जब हम एक ब्यूटीफुल डे को एंजॉय करते हैं। तो इस तरह इस एग्जाम्पल के थ्रू हमने समझा कि a number of different stimuli can trigger same emotions। और हमने जो फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक लिया है वो है emotions rise abruptly but subside slowly।
हमारा जो फोर्थ करेक्टरिस्टिक है वो ये है कि इमोशंस राइज एब्रप्टली बट सबसाइड स्लोली। इसका मतलब ये है कि जब भी हम किसी इमोशन को एक्सपीरियंस करते हैं, चाहे वो पॉजिटिव इमोशन हो या नेगेटिव इमोशन हो, तो इनिशियली उस इमोशन की जो इंटेंसिटी है वो राइज होती है और टाइम गुजरने के साथ साथ ग्रेजुअली उस इमोशन की जो इंटेंसिटी है वो कम हो जाती है और इवेंचुअली वो इमोशन जो है सबसाइड होती है। और हमारा जो फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक है वो है इमोशंस इमोशंस हैव द क्वालिटी ऑफ डिस्प्लेसमेंट क्वालिटी ऑफ डिस्प्लेसमेंट। यानी हमारा जो फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि इमोशंस हैव द क्वालिटी ऑफ डिस्प्लेसमेंट। नाउ लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस कैरेक्टरिस्टिक विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल। फॉर एग्जाम्पल, एक कंपनी है, वहां पे एक एम्प्लॉय कुछ दिनों से ऑफिस लेट आ रहा था। तो जब ये बात उसके बॉस के नोटिस में आई तो उसने उसको अपने ऑफिस में बुलाया। उसके बाद उसके बॉस ने उसे बताया कि यू आर ए केयरलेस एंड इरेस्पॉन्सिबल पर्सन एंड इफ यू विल रिपीट सेम मिस्टेक इन द फ्यूचर देन आई विल फायर यू फ्रॉम द जॉब। तो ये एम्प्लॉय जब घर पहुंच जाता है तो ये बहुत ही टेंस्ड होता है और उसके बाद ये अपना गुस्सा या तो अपने स्पाउस पे थोकता है या फिर अपने बच्चों पे। इस तरह ये पर्सन जो है ये अपने गुस्से को, अपने एंगर को डिस्प्लेस करता है। ठीक है ना। Now let us talk about the sixth characteristic of emotion और वो है an emotion can give birth to a number of other similar emotions। हमारा जो सिक्स्थ कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है an emotion can give birth to a number of other similar emotions। यानी इसका मतलब ये है कि एक पर्सन जब कोई इमोशन एक्सपीरियंस करता है तो दैट इमोशन कैन लीड हिम टू a number of other related or secondary emotions। फॉर एग्जाम्पल, एक पर्सन है, उसने अपने लिए एक गोल सेट किया था। तो जब उसने अपना गोल अचीव किया तो उसको बहुत खुशी हुई। तो ये हैप्पीनेस जो है उसके लिए एक प्राइमरी इमोशन है। नाउ दिस इमोशन ऑफ हैप्पीनेस कैन गिव बर्थ टू other related or secondary emotions like contentment, gratitude and optimism। Now let us talk about the seventh and last characteristic of emotions। और हमारा जो लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है वो है every emotional experience is accompanied by physiological and behavioral changes in the body। यानी हमारा जो सेवंथ एंड लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि एवरी इमोशनल एक्सपीरियंस इज accompanied by physiological and behavioral changes in the body। यानी इसका मतलब ये है कि जब भी हम कोई इमोशन एक्सपीरियंस करते हैं, चाहे वो पॉजिटिव इमोशन हो या नेगेटिव इमोशन हो, तो उस वक्त हमारे बॉडी में कुछ फिजियोलॉजिकल और बिहेवियरल चेंजेस आती हैं। अगर हम फिजियोलॉजिकल चेंजेस की बात करें तो जब हम इमोशनल स्टेट में होते हैं तो हमारी हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज होती है, हमारा ब्लड प्रेशर जो है वो भी एलिवेट होता है, हम रैपिड ब्रीथिंग एक्सपीरियंस करते हैं, हमारा मसल टेंशन इंक्रीज होता है, हमारे चेहरे पे फ्राउनिंग रिफ्लेक्ट होती है, हम क्लिंच्ड फिस्ट एक्सपीरियंस करते हैं। इसी तरह
डिफरेंट इमोशंस को एक्सपीरियंस करने के दौरान हमारे बॉडी में डिफरेंट हार्मोन्स रिलीज होते हैं। इसी तरह अगर हम बिहेवियरल चेंजेस की बात करें तो जब हम इमोशनल स्टेट में होते हैं तो हमारे बिहेवियर में डिफरेंट चेंजेस आती हैं। फॉर एग्जांपल कभी हम फाउल लैंग्वेज का यूज करते हैं, कभी हम एग्रेसिव हो जाते हैं, कभी हम इलॉजिकली बात करते हैं और हमारे फेशियल एक्सप्रेशंस जो हैं वो बहुत ही टेनिस्ट होते हैं। इसी तरह आवर जजमेंट एंड डिसीजन मेकिंग गेट्स इम्पेयर्ड। तो these were some of the characteristics of emotions. I hope that आपने इन characteristics को भी अच्छे से understand किया होगा। Now it is time to ask you top 4 questions. These questions are simply designed to test your understanding about the current topic, and I am pretty sure that you will answer all these questions honestly before seeing the answers below in the description box. Now let us get started with today's questions. आपके लिए जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि आर इमोशंस सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव इन नेचर, यानी आपको ये बताना है कि इमोशंस का जो नेचर है क्या वो सब्जेक्टिव होता है या फिर ऑब्जेक्टिव। ठीक है ना। यानी आपके लिए जो दूसरा क्वेश्चन है वो ये है, आपको ये बताना है कि वो कौन सी पॉजिटिव इमोशन है विच इज एसोसिएटेड विद ओवरऑल वेलबीइंग एंड लाइफ सेटिस्फेक्शन। और आपके लिए जो तीसरा क्वेश्चन है वो ये है कि आपको ये बताना है कि विच इमोशन हेल्प्स अस टू स्टे कॉशियस। और आपके लिए जो फोर्थ एंड लास्ट क्वेश्चन है वो ये है कि टर्म इमोशन जो है ये किस लैटिन वर्ड से निकली है। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो जो है वो वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ इमोशंस के बारे में होगा। अगर आपको आज का टॉपिक इंफॉर्मेटिव लगा, इंसाइटफुल लगा, तो आप आज के वीडियो को जरूर लाइक करना, इसको अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। और वो लोग जो चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें। With these words, I would like to thank all of you for watching this video till the end. Stay happy and blessed. Khuda Hafiz.